मैं डॉक्टर अनूप। दोस्तों, ये मौसम बारिश का चल रहा है और बारिश के मौसम में जो लोग हार्ड वर्क करते हैं, बारिश में भीग करके खेती बाड़ी का काम करते हैं, उन लोगों को सर्दी खांसी बुखार होने की संभावना अधिक रहता है या बुखार लग जाता है। इसके लक्षण है कि हाथ पैर में काफ़ी दर्द होता है, जकड़न सा महसूस होता है, साथ में खांसी भी रहता है। तो उस कंडीशन के लिए आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी दवा है, रस्टक्स 200 और डल्कामारा 200। दोस्तों, ये दोनों दवा आप 2 बूंद करके 3 बार दिन में आप लेंगे तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा।